नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है घरेलू नुस्खा आयुर्वेदा चैनल पर। तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे सूखी खांसी का इलाज क्या है। मैं अपना अनुभव आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं और आप ये वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें समझने के लिए। आप सभी जानते हैं सूखी खांसी एक भयंकर खांसी होती है, कितना भी दवा कर लीजिए जल्दी नहीं जाती है। आज मेरा ये नुस्खा आप ज़रूर अपने जीवन में अपनाएं जिनको भी सूखी खांसी है। लौंग आप जानते ही हैं कि लौंग बहुत सारे रोगों में काम में आता है, पूजा पाठ में भी काम में आता है। तो आज हम खांसी में इसको उपयोग करेंगे। सूखी खांसी में, सूखी खांसी के लिए इसको क्या करें आप जल्दी से वो बता दूं मैं आपको। ये लौंग आप देख रहे हैं 5 है, आप 10 ले सकते हैं, 20 ले सकते हैं, 30 ले सकते हैं, अपना अनुपात में लीजिए। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पर 5 रखे हैं। इस लौंग को आप भून ले, चाहे आग में भून ले, चाहे तावे में भून ले, तेल डाल के नहीं, सूखे ऐसे ही भून ले। भूनने के बाद आप इस लौंग को रख लें। सुबह ब्रश करके पानी पीजिए, हल्का सा गर्म भी पिएंगे खांसी रहेगा तो। उसका बाद में लौंग मुख में डाल के चौलाइए, हल्का सा चौलाते रहिए और जब तक गल ना जाए। बाद में खाना खाने के बाद में एक डालिए, ऐसे ही खाना खाने के बाद में, सुबह खाना खाने के पहले, फिर खाना खाने के बाद में, फिर दोपहर में, फिर रात को, ऐसे ही जब जब टाइम मिले आपको तब इसको मुख में डाल के चौलाते रहिए। टाइम मिलने का क्या है, हमेशा टाइम ही है, इसलिए काम करेंगे हाथ से, मुख से थोड़ी नहीं करेंगे, मुख में डाल के चौलाना है। तो आप ऐसे करते रहिए, आपको 100% 3 से 4 दिन के अंदर आपको बेहतर परिणाम मिलेगा और आपका खांसी ठीक हो जाएगा। ये मेरा अनुभव है, मैं आपके साथ मेरा अनुभव मैं शेयर किया हूँ। तो थैंक यू आप सभी। आशा करता हूँ कि इस नुस्खा को ज़रूर अपनाएंगे और बेहतर परिणाम मिलेगा आपको। ये 100% है। आप सभी को धन्यवाद।